बड़ा बेटा गुस्से में पर हिम्मत से, जब तक मैं जिंदा हूं कोई इस गांव को नुकसान नहीं पहुंचा सकता। ये मेरा घर है, मेरे लोगों की जमीन। छोटा बेटा कड़वी हंसी के साथ, तो अब तू मेरा रास्ता रोकेगा भाई? तू ही वो है जो सबकी नजरों में अच्छा बनता है। चल आज देखते हैं किसकी किस्मत ज्यादा मजबूत है। बिल्ली बीवी टूटी आवाज में, हे भगवान, मेरे अपने बेटे एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए। क्या यही मेरी किस्मत थी? एक मां की गोद अब जंग का मैदान बन गई। बड़ा बेटा थके हुए मगर दया भरे स्वर में, भाई मैं तुझसे लड़ना नहीं चाहता, ये गांव तेरा भी है। चल आज से हम मिलकर इसे बचाएं, जलाएं नहीं। छोटा बेटा रोते हुए, भाई मैंने सब खो दिया, मां की दुआ भी, तेरी मोहब्बत भी। अगर तू माफ कर दे तो मैं फिर से वही बनना चाहता हूं जो मां के सपनों में था। बिल्ली बीवी खुश आंसुओं में, अब मेरा सपना पूरा हुआ, मेरे दोनों बेटे फिर से एक हो गए। मेहनत और माफी, यही असली राजसी ताकत है।